गाइस आज हम लेके आए पायनियर की तरफ से आने वाला भाई डबल मैग्नेट और गाइस डबल वॉइस कॉइल वाला सब वर्चू की आप देख सकते हैं भाई बड़ा सा पायनियर की ब्रांडिंग मिल जाती है, बहुत ही ज्यादा हैवी होने वाला पर इंपोर्टेड ये होने वाला है जो कि कहते हैं ना भाई JBL और पायनियर, तो ये वही वाला पायनियर। भाई वजन की बात करते कम से कम 10 किलो इसके अंदर वेट मिल जाता है, डबल मैग्नेट मिल जाती है और 400 वाट RMS का पावर इसके अंदर मिल जाता है और 1400 वाट का पीक पावर मिल जाता है। तो चलिए एक बार बेस और सुना देते भाई कैसा बेस ये निकाल के देता है। चलिए सुन लेते हैं बेस।